निर्मली सहित आसपास के इलाकों में गुरुवार की देर शाम करीब 9 बजे मौसम का अचानक मिजाज बदल गया। क्षेत्र के इलाकों में झमाझम बारिश शुरू हो गया है। इधर बारिश के कारण क्षेत्र के इलाकों में बिजली सेवा भी ठप हो चुका है। मालूम हो कि क्षेत्र में बारिश को लेकर मौसम विज्ञान ने पहले से ही चेतावनी जारी कर दिया था। फिलहाल समाचार प्रेषण तक बारिश का होना जारी है। वहीं आसमान में आसमानी बिजली की चमक भी जारी है।